2010 में पाकिस्तान में भयंकर बाढ़ आ गई और 20% से ज्यादा पाकिस्तान की जमीन पानी में डूब गई। पर इसके साथ ही पाकिस्तान के पेड़ों पर ढेर सारे जाले चिपक गए। दरअसल पानी से बचने के लिए लाखों मकड़ियां पेड़ों पर चढ़ गईं और पेड़ों का ये हाल कर दिया। ऐसा पाकिस्तान के इतिहास में कभी भी नहीं देखा गया। पर इससे पाकिस्तान में मलेरिया के केसेस कम हो गए, क्योंकि इन मकड़ियों ने ढेर सारे मच्छर खा लिए। 1905 में अमेरिका में 11 साल के बच्चे ने सोडा में चीनी मिला दी और उसे एक लकड़ी की चम्मच से मिक्स किया, पर उसे वो टेबल पर ही भूल गया। रात होते ही वो मिक्सचर जम गया। जब अगले दिन उसने उसे बाहर निकाला तो पॉप्सिकल आइसक्रीम की शुरुआत हुई। उसने उसे बेचना शुरू किया और आज उसकी कंपनी 200 करोड़ पॉप्सिकल हर साल बेचती है। कनाडा में एक डेड्री नाम की लड़की गार्डन में घूमने निकली, तभी उसे एक बड़ा सा मेंढक दिखा। उसने जब उसे उठाया तो वो हैरान रह गई। उस मेंढक की आंखें उसके मुंह के अंदर थी और खाना खाते वक्त उस मेंढक को कुछ भी दिखाई नहीं देता था। दरअसल ये रिबेरोइया ओंडाट्रे नाम के पैरासाइट की वजह से हुआ था।